वीडियो बहुत ज़रूरी बनानी। स्टेयरिंग बदलते हुए ये बड़ा मिनी स्टेयरिंग आ गया दोस्तों। इसमें ये रंगा हुआ है, ये पीला रंग का कौन आया? इसके नीचे तो से पूरा 3D में। अच्छा ये हमारा तुम के तोड़ हूँ लोग टायर्ड आया है। जब मैं देखो भाई ये पन्ना लिया इसका क्या नंबर का लग गया। यो खुल जाएगी पहले खुल जाइए यो चाबी कौन है इसमें, पन्ने भी कौन है। सर हटा पीछे। यू कैसे खुलेगा फिर? यूं पन्ना लग गया, इसका पन्ना लग कर घूमेगा फिर नुक्कल ऊपर उठेगा। अरे हैंडल नहीं घूमेगा। हैंडल क्या घूमेगा? तो पन्ना इसका लगा तो घूमेगा नहीं, यूं घूमेगा। पकड़ना पड़ेगा यो। पकड़ना पड़ेगा यूं। क्या नंबर पन्ना लग रही हो? ये मेरा नहीं भाई, इन उड़ ले चल कड़े गियर में बड़ भीतर उड़ पर आटा लाऊंगा मारो से बड़े हाँ पन्ना है अपना सारा सौदा। खोल फिर बड़ चल फिर ले चल तू लिया इसने। चल वो सामान खा ले, चल चल गेट को एक में तो तैयार करे ध्यान। बुढ़ी आ गई के क्या था? इसके पत्ती का फोटो खींच रखा था मैंने। और कौन लोग लगा है? लगा यो क्या नंबर 27 नंबर ना ठवा है। एक मिनट रुक जा, वो एक और रह लोग तो ना है तो फ्री होगी। एक मिनट यार आराम से काट देनी पड़ेगी। ये लोग पत्ती है ये लोग पत्ती हो गए एक या, ऐसी या क्यों है हैं? या ये चूड़ी होंगी इसमें भी। जो तोड़ूंगा तुम रहा देखो चूड़ी हो क्यों नहीं जो यो है लोग आ ये में की है वे गिरारी में वे काट रही में तो तोट लग गई तला जब लिकड़ेगा यो इसके नीचे मरनी पड़ेगी अड़ से। वो उठा ले अंदर हो रहा ये रहूं यो कट लग करी यो नीचे नू इधर दे भाई एकदम मसाला उतार ले। यो मसाला कुछ निकलता गरीस है तो एक बार टामन देखने दे। ईमेल की तो नहीं होती रहा क्या मैं हाँ गदी वाली क्यों इसका मारो पर एक मिनट बुझ ले फोन तो मिलाए रखा था ना ये पुराना लाद है वो रटका है। ये बे रोंड हो गया। वीडियो तो भाई दिखानी भी आगे कोई क्या कौन सुन लग जाए गाल उठा इसने ये तो लिकड़ी जगह बस इतना ही ला ले नुकर कर बता दे गाड़ा दरका नु चोट मारी है भाई। एक भाई क्या करना है नट कड़ा इसको यो नट नु बेड़ को वापिस साइड और सेंटर में दरका किला इस किले पे चोट मारनी है और दो जने है ना बराबर में तो ऊपर उठाना है मुंह खुचक देने बाहर आ जाएगा। कोई पुलर लेना नहीं को कुछ और लेना नहीं। लो ढक्कन और बैठ दे इसका तलवावांगे नाग भाई और बैठ दे नया हैंडल था हमारा ये अपना छोटा हैंडल भाई ग्रीस वगैरह बाकी है ये भाई समझ गल गया गल गया इतना ही गला उसी पूरे नीचे बैठ लिया यार। देख मुड़ता तो ट्रैक्टर है कदे हैंडल गल जा बाकी सुधा हुए नहीं ले और तू नट भी खींच दिया भी था इनमें लोग तो को नहीं भाई दिखाइए दे वो उठ के कभी लोग की जरूरत नहीं पड़ती उसमें उस पर पूछ नील पकड़ सुनील इसमें लोग तो कौन गलता दिखे पकड़िए लोग कदे डेबरी का लोग हो भाई एक भीतर मुसरा फोटो भी खींच रखा है तो इसमें तो नहीं इसमें तो डेबरी का लोग पावा करके ना डेबरी लोग होगी इसके लिए समझ गया पुराना में सुराख थी मैं खुनिया पहले तुझे पत्ती सीधी कर तुम नू थोड़ी सेंटर करना हवा ना इसका ले पत्ती का मार छोटे से सीधी करने पत्ती सीधी करी है इंद्र उठ कब धरका ना ये सुराख से एक इसमें सुराख में थी और जहाँ तक है ना पत्ती बताऊँ क्या की है
या पत्ती जहाँ तक है इसकी है डेबरी की, जो अपन डेबरी नहीं चढ़ाओगे मेरी बात सुन, इसका लोग है। उन्हें खोल ले बेशक, क्या? कंधा खोल के दिखाऊं हाँ उसमें उसमें तो है, था उसमें इसमें है कोनी इसमें मुंह कोनी। करिए हाँ। ये मोस रखी थी ना जोड़सी, हाँ इन्हें उल्टी मोस के इससे दूसरी मोस लेके यहाँ कंडम मोली है वो हाँ दो तीन इस बार। डेबरी में मोड़ दूंगा हम्म। लोग लग जाएगा पन्ना कड़ा हो बुढ़ा ये रास्ता अलग अलग है उसके मंडल है। और छोटा तो सही मेरे यार खोल है एक टूटी चढ़ाया रूम में बन गया सुरेंद्र मिस्त्री पंपा मेला मिस्त्री हवाई वही वाला जग्गा बोस छोटे मिस्त्री है नाम नहीं मेरा आगे पल्ली रह रही हैंडल में है छोड़िए छोड़ दे कोई इतनी तो पहले भी थी ठीक है तो फिर ठीक है ग्रीस लग गया रहा था इस पर नू देख ली कदे टाइम पर मुड़े नहीं होगी दे बूढ़ा बैठा है इसना इसका नट का बेसिक नट भी ना बैठा तू नट तो नु है ना बाहर को ध्यान दे और कि मैं नहीं इनका ट्रक फंस गया ना तो फंसे गया है वो मन में तरह भर का एंडर पकड़ के मारा ब्रेक और एंडर हाथ में आ गया बस गणाना सारा क्या था सही सड़न दी ने प्लास्टिक का है सारा लोगा को नहीं भाई एक चूड़ी चढ़ाई थी फिर बंद कर दूंगा बस एक चूड़ी मैं चढ़ाऊंगा लोग की थी वजह से टूटी थी लाई दे बात ले वाह ले कुकर लगी गया जो खोलू किसका पन्नी पड़ो गोल गोल सी रहने दिए हाँ गोल में की रह गए अरे वैसे हो गया चल गया काम खोलनी तो सही यार स्पेटिंग गिरेगी यार पन्नी उड़ गई मैं जो दे लो भाई चढ़ ये गई उरे न बीड़ की पड़ देने साले ना रुक जा और तो कौन सा पाड़ दे पन्नी ना एंडर गोल गोल रहने गोल ना बता के खोल दे इन्हें ओए देख जी क्वालिटी है बहन तो बड़ी बढ़िया क्वालिटी है वाक्य ओरिजिनल फिर एजेंसी में बता रहा है कि लोकल जगह तो ले रहे हैं हम ओए ये फोकस कर रुक जा फोकस पहले पन्नी ताजा फिर अनबॉक्सिंग कर दे ये तो फिर कराए ना बीड़ा को ना बिड़ा को नहीं बिड़ा का इतने कान बैठ रहा है शायद है वो उल्टा मुद्दा तो मर जा ये बीड़ तो बड़ी मोटी देर में पे सीधा हो जाएगा हाँ देख दे इनकी टांगों पर नूट रही हूँ बिड़ गया कौन बिड़े हो खोला अरे ये वाड़ा बैठा क्यों नहीं फिर यही मिनट रुक बैठा का भाई खोलना पड़ेगा है गलत बैठ रहा है रुक जा मुंह इकट्ठा उठेगा यूं पेचकस ले ला रखना पड़ोगे तुम पेचकस ले लो मिनट रुक जा ओए देश का वो एक सेकंड रुक जा हाँ ये तो पर्ची तार दी मैंने तुमने इनकी पर्ची उल्टी लावा करे वो पड़ गई वो कर दी मैंने की बात ठीक है भाई एक मिनट रुक जा नू कौन है एक गल ले पला फिर दो गल ली इकट्ठे हाँ ठीक है नू भाई गल तो रहे है लोग तो हो गया भाई असल बिस्की पन्ने चाबी खा ले ले बड़ा मोटा किलो मंगा लेना मैंने मोटा किलो से मंगा ओए मोटा किलो टूल मंगा हुक्म है अल्लाह 27 नंबर पन्ना सारा मोसे डागा तो उल्टा दे ना दुकान पे अच्छा हमने लाग रहे हंडर खोल लिया मने बेड़ा मने सारा तो ना की करे खाली पे कौम दर्द रहे ने बेड़ू हम आप पे आने दे मारा होएगी भी बेड़ देंगे हम देखो न्यूट्रल करने दे हैंडल तो है ट्रैक्टर तो कोने रहा वो ये पले देख इसमें ना सही है पड़े कोनी बदलना चालू पूरा ओहो सही हो गया तो
तेरे काटा है तो खड़े रहने दिश ने ये भाई छोटा हैंडल अपना बड़ा हैंडल मारा दे दे पुराना वो दराबर कितना फर्क हैंडल में देखो इसमें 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 कितना फर्क है चलो मोड़ते हैं ये इतना छोटा मतलब इसके अंदर अंदर पूरा आ गया है ठीक है धन्यवाद।